Mr. Tahir, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट आपका दोस्त इंटर्न प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए कुछ न्यू इंटर्न वीडियो लेके आ चुका। दोस्तों मैं वो कमेंट आया था मिस्टर ताहिर नाम का इंटर्न बनाना, तो मैं मिस्टर ताहिर नाम का इंटर्न लेके आ चुका। अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो अंत तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंटर्न चाहिए मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का, अपने जेफ का, आपको किसी भी नाम का इंटर्न चाहिए मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो हमें वो कमेंट करके बता दें, मैं आपको बता दूँगा इंटर्न कैसे सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या है, जब हम आपकी वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन हो जाएगी, वहाँ जाकर अपने वीडियो डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको यहाँ कोई दिक्कत हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ आप जाकर अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में देखा। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ हमारी बात हो सकी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय। ख्याल रखो अपनी फैमिली का। Mr. Tahir, please pick up the phone. Mr. Tahir, please pick up the phone. Mr. Tahir, please pick up the phone. Mr. Tahir.